अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक न्यू रेसिपी बताऊंगी। आज मैं आपको कहवा बनाना सिखाऊंगी। अगर आप लोगों को ज़ुकाम है, गला ख़राब है या सर में दर्द है, उसके लिए ये बेहतरीन कहवा है। इसके लिए सबसे पहले मैंने ले ली ब्राउन शुगर। ठीक है, ये मैं आप लोगों को चीज़ें बता देती हूँ। सबसे पहले हम लोग इसमें ले लेंगे ब्राउन शुगर, एक छोटी इलायची, दालचीनी का टुकड़ा और 3 लौंग। ये तमाम चीज़ें इसमें डाल देंगे। इसके अलावा आधा चम्मच इसमें चाय की पत्ती आप लोगों ने डाल देनी है। ऐसे आप लोगों ने इसको पकाना है और अच्छी तरह से इसकी मिक्सिंग करनी है। ऐसे आप लोगों ने चम्मच से इसको ऐसे चलाते रहना है। अच्छी तरह से इसका कलर आ जाए तब तक आप लोगों ने ये चलाते रहना है। तकरीबन 10 मिनट इसको पकने देना है। ठीक है, माशाल्लाह से 10 मिनट के बाद आप लोग देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त इसका कलर आ चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। तो इसके लिए मैंने एक कप ले लिया। इसमें मैंने कहवे को निकाल लिया है। इसमें हम लोग मिला देंगे 1 चम्मच तक शहद। आप लोगों ने 1 चम्मच इसमें शहद मिक्स कर देनी है। अच्छी तरह से इसको मिक्स करना है बहुत ज़बरदस्त तरीके से। माशाल्लाह से आप लोग देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त ये कहवा हमारा तैयार हुआ है। आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करना है। ये देखिए कितना ज़बरदस्त ये कहवा है। अगर आप लोगों को ज़ुकाम है, खांसी है, गला ख़राब है तो आप लोग इस कहवे को ज़रूर इस्तेमाल करें। 1 या 2 दफ़ा आप पीने से इंशाल्लाह ज़रूर फ़र्क पड़ जाएगा। अगर सर में दर्द है तब भी आप लोग ये कहवा यूज़ कर सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त और खुशबूदार हमारा ये कहवा तैयार होगा। तकरीबन 5 मिनट में ये कहवा बन के तैयार हो जाएगा। आप लोगों ने ट्राई करना है और मुझे अपना फ़ीडबैक ज़रूर देना है। कल न्यू रेसिपी के साथ हाज़िर होंगी। अल्लाह हाफ़िज़।